मैकेनिक के पास अपनी बाइक का काम करवाने, जो हम क्या क्या इसमें काम होता है। तो फिर मैं आप लोगों को भी अपडेट रखूँगा। ये जो पार्ट्स में डिवाइड होगी वीडियो, तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है इसमें। तो आप लोग की सपोर्ट होगी तो फिर आगे भी इंशाल्लाह। ये सब खोल दिया अभी कार्बोरेटर, और ये गियर लीवर खुल रहा है। अब इसका एयर फिल्टर निकाला जाए, फिल्टर और हॉस पाइप नया डालना है अभी, क्योंकि पुराना बहुत ख़राब निकला है। तो ये सब चीज़ें खस्ता हालत निकली है भाई। 1900 गर्म जाएगी भाई, अभी तक लगी है। अब कार्बोरेटर खोला जा रहा है इसकी ट्यूनिंग सर्विस के लिए। हाँ भाई, क्या कंडीशन निकली अंदर से? गंदा हो रहा है, फुल गंदा अंदर से मैं निकलना। ओए ओए ओए, अच्छा किया है, ट्यूनिंग करा ली। बेहतरीन कर दिया भाई। मैंने कहा अभी आटा खरीद के खाना पड़ता है। मैं आज भी बोलता हूँ। अब कार्बोरेटर को धोया जा रहा है। धुल चुका है कार्बोरेटर, बस अब इसकी फिटिंग कर रहे हैं। ऐसे फिट कर दिया इसको, और यहाँ से ये टायर खुला है। ब्रेक शू डलेगा, ये भी डलेगी अभी। ये कार्बोरेटर पैकिंग आ गई है, तो अभी ये लगाएंगे यहाँ पे ना, यहाँ लगती है। तो ये टेपेड कवर खोला जा रहा है ऊपर से। अब क्या कर रहे हैं आप? यार हमने टेबलेट वगैरह सेट करा है, बस उस्ताद ने माशाल्लाह ट्रेनिंग कर दी है। हाँ, बाकी अब हम पैक करने आए हैं इसको। अच्छा, ये वेब सामान लेने आए हुए हम लोग बाइक का। तो ये भाई हमारे निकाल लें। दिखाओ भाई क्या क्या है। क्या है ये? ड्रम की रबड़े हैं, ब्रेक शू आ गया, और ये क्या है? पॉकेट बेयरिंग आ गई, व्हील स्लिप आ गया। ये जो अभी ख़राब निकला था, तो अभी ये डाल लें। इसकी बोल्ट किट भी आ गई है, ये भी खोलेगा तो देखेंगे। और एक गियर। अब ये मैग्नेट कवर को धोया जा रहा है, फिर इसके बाद इसकी फिटिंग्स करेंगे सारी। इस पॉकेट पैनल बोलते हैं इसको भाई। टूटा हुआ है ना यहाँ से, चलो डाल दो। ये भी सारा है, लीकिंग हो रही है, वो डालेंगे। ये देखो स्पॉकेट पैनल आ गया है, ये जो अभी ख़राब निकला था, तो अभी ये डाल लें। ये भी बेहतरीन, अभी इसमें बेयरिंग लगेगा। ये लगा दिया भाई? जी भाई लगा दिया। पीछे से दिखाओ, पीछे से दिखाओ, पीछे से। सही है, ब्रेक शू है ना यहाँ, ब्रेक शू डालना है भाई। पुराने ब्रेक शू सही थे, ख़राब थे? पुराना ख़राब है, हाँ ख़राब है। हैंडल खुल रहा है, हमने हैंडल डालेंगे क्योंकि ये अच्छा नहीं लग रहा। ये टीवी टूटी भी है यहाँ से, तो अभी नई टी ली है हम लोगों ने। ये नई टी लगा दी इसके अंदर, और ये वाला क्लच भरा में ख़राब निकला है, क्या है? जाम हुआ है, क्या है? अभी इसकी सेटिंग करेंगे, देखेंगे क्या है। फिर इसकी सेटिंग होगी और इसको ऑयलिंग करके सेट करके लगाएंगे। क्लच की सेटिंग की जा रही है, नया क्लच केबल लगाई जा रही है, फिर सेटिंग होगी इसकी। सेंसर उतारा है अभी, इसकी पैकिंग डालेंगे क्योंकि ख़राब आवाज़ कर रहा था, यहाँ से फटी हुई थी पैकिंग। तो स्विच इस तरीके से पड़ा रहता है, तो अभी इसकी यहाँ सेटिंग करवाएंगे। दोस्तों आजकल इतना ही था, तो आगे जितना भी काम और होता रहेगा आपको अपडेट रखेंगे।